जय मातृप्रीत चरण कमले भैनम। माँ का तीसरा भाग। मैं अपने सारे मित्रों को राम राम करता हूँ। यदि हमारी ये प्रस्तुति आप लोगों को अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करते हुए हमारा जरूर उत्साहवर्धन कीजिएगा। माँ जो साथ रही वहाँ पर गहरी सहमी जिंदगी के इस दौर में तुम बहुत याद आ रही हो माँ। जब पूरी दुनिया आपदा से जूझ रही है, मेरा मन उन स्मृतियों के संसार में गुम है जहाँ हर विपदा में तुम देवदूत सी साथ रही हो। छोटी हो या बड़ी, हर समस्या का हल सुझाने वाली कुशल नीतिकार सी मेरा हाथ थामे रही तुम। अनजानी मजबूती से थामकर मुझे मेरी ही शक्ति का एहसास कराती रही। आज यह जानता है, मानता हूँ कि हर अपेक्षा से परे मुझे थामने के तुम्हारे प्रयास मेरी ओर से अक्सर उपेक्षित ही रहे। आज टूटते मन के हर क्षण में तुम्हारा स्पर्श और शब्द मन पर दस्तक देते हैं माँ। कहने को कामयाब और आत्मनिर्भर हूँ, तुमसे दूर के करियर बनाने के फेर में व्यस्त और कहने को मस्त जीवन भी जी रहा हूँ। पर इनकी असलियत आज समझ पा रहा हूँ। आज मैं सचमुच कुछ जी रहा हूँ, महसूस कर रहा हूँ तो वो है घर तक सिमटी जिंदगी में तुम्हारी हर पल की आपाधापी मैं अनुभव कर पा रहा हूँ। चार दीवारी में सबके साथ होते हुए भी तुम्हारा अकेलापन संकट मोचन की भूमिका निभाते हुए स्वयं ही हर पीड़ा झेलने का स्वभाव, सब कुछ सह जाने का भाव। तुम नहीं समझोगी माँ, मैंने जाने कितनी बार कहा, पर तुम तो सब समझती रही माँ। समझते हुए साथ भी देती रही। तुम्हारी हर सलाह परामर्श और पुरातन सोच का नमूना ही ठहराया मैंने। तुम्हारी वही नसीहतें जो कभी अजीब लगती थी, आज वक्त ने उनके मायने समझाया है तो अपनी ही नासमझी मन को पीड़ा दे रही है। तुम कभी रूठी क्यों नहीं माँ, बस मनाती ही रही हर बार बार। समय के साथ नासमझी का आवरण उतरा तो समझ पाया कि तुम्हारे सारे सवाल, सारी सलाहें मेरी भलाई के लिए रही माँ। ठीक उसी वक्त बिखरे बेतरतीब कपड़ों के अंबार में मुझे अलमारी में तहाक कर रखे कपड़ों में तुम्हारे स्पर्श की याद आ रही है। तुम ही तो मेरे कपड़े सहेजती रही, लेकिन मैंने गाए तुम पर मेरी फ्लाशर्ट जींस कहाँ रख दी, जैसे अनेक सवाल ही उठाए। यह क्या बना लिया लाज, कहते हुए कैसे नहीं झिझका मैं, जबकि मेरी पसंद पूछकर जानकर ही खाना बनाती हो। मुझे रसोई की गर्मी, तुम्हारी मेहनत, परवाह कुछ नज़र नहीं आई। तुमने कुछ खाया या नहीं, यह तो मैंने कभी पूछ ही नहीं सका। सवाल तो कभी शाम तक तुम्हारे चेहरे पर उतर आई थकान को लेकर भी नहीं।
कभी थके बूझे से मन का कारण भी नहीं पूछा, जाने तुम कैसे बिन कहे ही जान लेती थी मेरी उदासी का कारण। कदमों की थकी सौ आहट पर से पहचान लेती हो मेरी मायूसी, और मुस्कुराने की अंदाज भर से तुम्हें समझ में आ जाता है मेरे मन के मौसम का हाल। लेकिन मैं देख कर भी कभी नहीं समझा तुम्हें बहुत लंबी फेहरिस्त है माँ। जितना कुछ तुम करती रही हो मैं उतना ही उदासीन रहा, कुछ समझा नहीं तो कुछ समझने की कोशिश ही नहीं की। तुम तो अपनी कहने बताने या जताने से ज़्यादा मुझे और भरे पूरे घर को समझने संभालने में ही गुम रही। आज अकेलेपन से जूझता मेरा मन यह सोच कर कि कितना व्यथित है कि मैंने कभी तुम्हें अपने कमरे के दरवाजे पर नाक करके अंदर आने को कहा था। प्राइवेसी के नाम पर तुम्हारी निस्वार्थ परवाह की उस अनदेखी के स्मरण भर से आंखें नम हैं माँ। यह याद करके तो आंसू ही झर रहे हैं कि नाक करे बिना न आने की मेरी बेअदब ताकीद के बाद भी तुमने अध खुले दरवाजे से चुपके से झांक कर मेरी खैरियत लेकर चैन पाना नहीं छोड़ा। मैंने तुम्हें अपनी दुनिया की पर्दे से बाहर रखने की कोशिश की। मेरे बहुत सारे दोस्त करते हैं, अपनी माँ पर उनके काल सुनने की इल्ज़ाम लगाते हैं, फ़ोन चेक करने पर झड़कते हैं, भले वो माँ का इरादा न रहा हो। माँ पर अपनी हर नाकामी हर तकलीफ़ के दौर में चिल्लाकर गुस्सा उतार लेते हैं। मैंने भी यह सब किया है। माँ हमारी दुनिया में दखल नहीं दे सकती, हम बच्चे यही समझते हैं, लेकिन नहीं जानते माँ ही तो हमारी दुनिया की धुरी है। माँ आज यह विपदा हमें कितने ही नए पाठ पढ़ा रही है, मानवीय बनने के, संवेदनाओं को जीने के, दूसरे के लिए सोचने के। ऐसे में जिंदगी का हर पल पहला सबक सिखाने वाले की याद तो आएगी ही। इंसानी जीवन के लिए ज़रूरी हर बात और जज्बात का परिचय तो तुमने ज़िंदगी के पहले ही पड़ाव में करवा दिया था। जिसने सब सिखाया, सब समझाया, सुख की समझ और दुख के मायने उसे ही न समझ पाने की पीड़ा हो रही है। हम बच्चे जिनकी उंगली थाम कर चलते हैं, उन्हें ही कैसे पीछे छोड़कर दौड़ पड़ते हैं। जब बंदिशों का दौर खत्म होगा, मैं तुमसे मिलने तो तुम जानोगी माँ की तुम्हें देखकर, तुम्हें जानकर आज मैं कितना बेहतर इंसान बना हूँ। मुझे नाज है तुम पर, एक दिन तुम भी मेरे सलीके और अदब पर नाज करो, इसकी पूरी कोशिश करूँगा। जय माता पिता चरण कमले भे नमः।